क्राइम ब्रांच के एंटी नार्कोटिक्स सेल के पुलिस निरीक्षक मस्क के पीएसआई मौर्य और उनकी टीम ने 12 जनवरी को देसाई नाका स्ट्रीट टाइगर परिसर में एक संशयित आरोपी को हिरासत में लिया। उसका नाम है जॉन जेम्स फ्रांसिस उर्फ ओना चिडोजी। ये अभी रहता है मस्जिद बंदर मुंबई, लेकिन ये ओरिजिनल नाइजीरिया से। उसके पोजीशन में हमको 661 ग्राम एमडी, उसका कीमत है 66 लाख लगभग, उसके हिरासत में मिला। तो उसके बारे में श्रीनगर पुलिस स्टेशन में ऑफेंस रजिस्टर किया है। अभी ये आरोपी का कस्टडी अभी 17 जनवरी तक हमारी हिरासत में कस्टडी में है। इसमें एंटी नार्कोटिक्स से ये एमडी कहाँ से लाया है, किसको सप्लाई करने का काम ये कर रहा था और ये ऑफेंस में कौन कौन आरोपी शामिल है, इसके बारे में भी हम अधिक तपास करें। और 9 जनवरी 2025 को गोवेना का कोनगा भिवंडी में देखिए एंटी नार्कोटिक सेल ने 2 आरोपी ताबे में लिए, नौशाद शेख और मोहम्मद अंसारी। उनके ताबे में हिरासत में 467 बॉटल्स कोडिन फॉस्फेट युक्त रसायन के केमिकल के जो मेडिकल स्टोर में मिलते हैं, वो 467 बॉटल मिले हैं, जो नशे के लिए या अम्लीय पदार्थ करके इस्तेमाल किए जाते हैं। उसमें वो जो नौशाद शेख जो आरोपी है, उसके आगे एक ऑफेंस पहले रजिस्टर है। ये कोडिन फॉस्फेट के ऑफेंस में ये एंटी नार्कोटिक सेल के अधिकारी, इसमें और कौन कौन शामिल है, कहाँ सप्लाई करने वाले थे, कौन से स्टॉकिस्ट या डिस्ट्रीब्यूटर या क्लियरिंग एंड फॉरवर्डिंग एजेंट ने डायरेक्टली इनको दिए क्या, सप्लाई किए क्या, इसके बारे में भी हम अधिक इन्वेस्टिगेशन और तपास करें। सर, ये जो नेचुरल आरोपी है, इसका बैकग्राउंड क्या है सर? इसका बैकग्राउंड ये, इसके बांद्रा मुंबई में पहले एक ऑफेंस रजिस्टर है। उसके पास फेक पासपोर्ट था और ये एनडीपीएस के और फेक पासपोर्ट के मामले में अरेस्ट था। वो अभी 13 नवंबर को जेल से छूटा है। सर जी, इसका और भी कोई इंडिया में नेटवर्किंग है? वो अभी इन्वेस्टिगेट हम कर रहे हैं। ओके, ठीक है।